हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब आनंद मंगल में होंगे। ये जो मैंने जो 10 इंच का जो वूफर था वो रिप्लेसमेंट के लिए दिया था, क्रिस्बी डील वाला, वो अभी रिप्लेसमेंट होके वापस आ गया है। तो मैं आज उसका अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। आशा रखता हूँ ये डैमेज वाला नहीं हो। पैकिंग तो बहुत अच्छी तरह से किया है, पैकिंग में सेम मटेरियल यूज़ किया है उसने। तो अभी उसको खोल के देखेंगे कि अंदर से ये बराबर है कि नहीं। मैंने ग्रीन कलर का सब वूफर ऑर्डर किया था, ये पता नहीं कौन सा कलर अंदर से आएगा। तो अभी दिल थामे रखिए, अभी उसको अनबॉक्सिंग करते हैं। आशा रखता हूँ अंदर से कुछ वूफर अच्छा निकले। तो अभी उसको खोल दिया है, तो अभी उसको पूरा बॉक्स में देखेंगे। आशा रखता हूँ कोई सरप्राइज़ नहीं मिले मुझे, क्योंकि मैं यूँ ही सरप्राइज़ देख देख के थक गया हूँ। तो देखते हैं कि अंदर से ग्रीन कलर का निकले। तो अभी उसको पूरा बॉक्स खोल के देखते हैं अंदर से कैसा निकलता है। अभी इसको यहाँ तक तो मैंने खोल दिया है। सेम थिंग पैकिंग किया हुआ है, जो उन्होंने पहले सब वूफर में किया था वैसा ही पैकिंग किया है। अभी उसका ये पर्दा हटा के देख लेते हैं कहीं से कोई डैमेज तो नहीं है। तो अभी ये तुम्हारे सामने मैं उसको बाहर निकाल रहा हूँ। चलो, एक बात तो सही निकली कि उन्होंने ग्रीन कलर भेजा है, जो मैंने रेकमेंड किया था भाई ग्रीन कलर भेजो। अभी खोलते हैं प्लास्टिक को, देखते हैं कोई डैमेज नहीं है तो अच्छा है। थोड़ा तो खोल दिया है, देखते हैं पहले वाला क्यों डैमेज हुआ ये मुझे पता नहीं है। ये दूसरे वाला डैमेज क्यों हुआ, दूसरे वाला डैमेज क्यों नहीं हुआ, ये भी एक पहेली है। तो अभी देखते हैं ये सब। ये गैसकेट तो कैसे लगाया हुआ है, बहुत गैसकेट थोड़ा डैमेज हुआ है, बहुत नहीं हुआ। ये यहाँ से ये थोड़ा बेंड हो गया है, ये थोड़ा बेंड हो गया है, थोड़ा बच गया है तो चलेगा, कोई बड़ा डील नहीं है उसके अंदर। तो अभी मैं उसको अपने हाथ में उठा कर ही देखा लेता हूँ। ये सॉकेट देखो, ये सॉकेट पूरा बेंड हो गया है। नसीब ही अपना कुछ ऐसा है भाई, ये सॉकेट पूरा बेंड हो गया है यहाँ से। ये पूरा उसका वायर निकला नहीं है, लेकिन पूरा बेंड हो गया है, नीचे हो गया है पूरा सॉकेट। ये देखो पूरा सॉकेट अपसाइड डाउन हो गया है उसका। और ये भी थोड़ा यहाँ से वहाँ तक ऐसा वैसा हो गया है। सॉकेट का तो कोई बड़ा बात नहीं है। ये देखो, ये वूफर का ये भाग भी यहाँ से थोड़ा क्रूकेड हो गया, टेढ़ा हो गया है, फ्रेम को सीधा करना पड़ेगा। एक बार तो उन्होंने ऐसा बेच के मुझे परेशान कर दिया ऐसे बॉक्स में, फिर भी दूसरी टाइम भी उन्होंने पता नहीं क्यों वैसा ही बॉक्स यूज़ किया। यहाँ पूरा हीट हो गया है, देखो ये यहाँ पर हीट हो गया है, यहाँ से पूरा हीट हो गया है, यहाँ से हीट हो गया है, यहाँ से हीट हो गया है, बेंड हो गया है अंदर से। हाँ, क्या करें, वापस भेजना पड़ेगा, क्या करें कुछ पता नहीं चलता मुझे भी। बार बार ये सरप्राइज़ मिलते हैं मुझे। पूरा 3000 रुपया अभी पानी में जाएगा क्या। प्रॉब्लम तो है, देखो ये प्रॉब्लम तो है भाई उसके अंदर भी। उसका ये पूरा बेंड हो गया है यहाँ से, ये देख लो, ये देख सकते हो आप, ये पूरा
सबवूफर एक साइड में चला गया, देख लो। ये पूरा सबवूफर एक ही साइड में चला गया, टेढ़ा हो गया है पूरा। यहाँ से देखो ये पूरा टेढ़ा हो गया है। अभी तो वापस ही भेजना पड़ेगा, मेरे पास और कोई रास्ता है नहीं। पता नहीं ऐसा क्यों होता है मेरे साथ। देखो ये यहाँ से ये बड़ा है, यहाँ से ये बैठ गया है अंदर, ये पूरा बैठ गया है यहाँ पर। देखो अभी उसको रख के मैं क्या करूँगा, परेशानी है। ये भी अंदर से पूरा देखो डैमेज हो गया है। फिर भी चलो उसको बजा के तो देख लेते हैं कैसा है कैसा नहीं है। अच्छा नहीं बजेगा, 100% अच्छा नहीं बजेगा। और ये अंदर से उसका जो स्पाइडर है, उसका स्पाइडर भी अंदर से नीचे दब गया है, देख लो नीचे बैठ गया है स्पाइडर। इसलिए ये वूफर ऊपर से अप डाउन नहीं हो रहा। और ये देखो ये उसका पूरा बैलेंस ख़राब हो गया है उसका। तो अभी मैं खोलने का ही सोच नहीं रहा था, मैंने बोला उसका रिव्यू करना ही नहीं है, ये बार बार परेशानी है। तो फिर भी मैंने सोचा चलो कर लेते हैं। तो ये प्रॉब्लम आ गया है अभी, तो देखते हैं उसको बजा के देखते हैं। ये भी बीच में से देखो ये बैठ गया है, ये भाग भी बीच में से बैठ गया है। तो सेकंड रिप्लेसमेंट भी अच्छा नहीं आया। अभी तो बोल दे भाई पैसा रिफंड कर दे, तो तेरा माल तेरे पास ही रख, हमें ऐसा नहीं चाहिए डैमेज वाला। देखो ये कैसा डैमेज हो गया है, यहाँ से ये पूरा फ्रेम डैमेज हो गया है। तो अभी उसका साउंड टेस्ट करेंगे और उसको वापस भेज देंगे। तो अभी उसका थोड़ा साउंड टेस्ट करेंगे और उसको वापस भेज देंगे। दूसरा कोई उसके लिए चॉइस नहीं है मेरे पास। देखते हैं आवाज़ कैसा आता है। ये बार बार परेशानी होती है, क्या करें। अभी उसका ऐसा आवाज़ आ रहा है, देखो।
तो आपने देख लिया दोस्तों, ऐसा हाल हुआ है। अगर बिगड़ा नहीं होता, डैमेज नहीं होता तो मैं रख लेता, मुझे रखने में कोई प्रॉब्लम नहीं था। लेकिन ये पूरा डैमेज हो गया है, इसलिए रिटर्न करना ही ज़रूरी है। क्योंकि 3,000 रुपये में ऐसा, मुझे क्या ज़रूरत है भाई रखने की, मैं तो रिटर्न कर दूंगा उसको। ये भी पूरा बेंड हो गया है, यहाँ से देख लो पूरा ये बेंड हो गया है, यहाँ से भी ये टूट गया तो फिर क्या होगा पता नहीं। तो चलो भाई, आज का वीडियो यहाँ पे ख़त्म करते हैं। उसको बॉक्स में लगा के फिट करने का कोई ज़रूरत मुझे नहीं लगता। तो अभी दूसरा आने वाला है, वो 12 इंच वाला रिप्लेस करने दिया था, वो आने वाला है। तो वो अच्छा है तो अच्छी बात है, वरना मैं कोई दूसरी कंपनी से ऑर्डर करके मंगवा लूँगा। तो ये कैसा लगा कमेंट करके दिखाना। यहाँ से पूरा ऊंचा है, अप है, यहाँ से पूरा नीचे ऐसा हो गया है, ऐसे हो गया है, पूरा फ्रेम डैमेज हो गया है। अच्छा, मैं अभी अमेज़ॉन को फ़ोन करके बताता हूँ भाई क्या करना है उसका। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।